सत श्री अकाल जी। तुसी देख रहे हो अर्श टीवी। तां लुधियाणा दे विच प्रशासन वल्लों सफाई दा काफ़ी ज़्यादा ध्यान आ जिहड़ा ओह रख्या जा रहा है। कचरा फैलाउण वाले लोगों के चलान ने जिहड़े ओह कट्टे जा रहे हैं। स्वच्छता अभियान तहत सिद्धवा नहर की सफाई करवाई गई सी, पर इस नूं लैके नगर निगम वल्लों एक कमेटी का भी गठन किया गया सी, जिस विच संबंधित अधिकारियों दीआं नहर दे आले दुआले ड्यूटियां लगाईआं गईआं सी कि जो भी इस नहर नूं बुढ़ा नाला बनावेगा उस व्यक्ति खिलाफ़ कड़ी कार्रवाई है जिहड़ी ओह कीती जाएगी, नाल ही मोटा जुर्माना है जिहड़ा ओह भी लगाया जाएगा। इस दे तहत लगातार कार्रवाई है जिहड़ी ओह जारी है। नगर निगम वल्लों गिल नहर कोल एक व्यक्ति नूं समगरी पाउंदे मौके ते फड़िया गया है। उसके खिलाफ हज़ारां रुपए का जुर्माना लगाउण दी गल आ जिहड़ी ओह कही जा रही है। उधर समगरी पाउण आए व्यक्ति ने रो रो के कहा कि ओह समगरी पाउण नहर विच आया सी अते मौके ते नगर निगम दे कर्मियां ने उसनूं फड़ लिया अते मोटे जुर्माने की गल कही जा रही है। इस दौरान पीड़ित व्यक्ति ने अपना पक्ष दिंदे हुए दस्सिया कि ਇਹ ਸਭ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੋ ਨਹਿਰ ਨੂੰ ਦੂਸ਼ਿਤ ਕਰੇਗੀ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕੂੜਾ ਕਰਕਟ ਜਾਂ ਸਮੱਗਰੀ ਸੁੱਟੇਗਾ ਉਸ ਖਿਲਾਫ਼ ਚਲਾਣ ਕੱਟਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਜ਼ੋਨਲ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੇ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ ਤਹਿਤ ਹੀ ਬਣਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ ਪੂਰਾ ਮਾਮਲਾ ਆਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਅਮਨ ਤੱਗੜ ਦੀ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ। ਜੀ ਤੋਂ ਆਇਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਘਰ ਅਸੀਂ ਨਰਾਤੇ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ ਦੇ 9 ਦਿਨ ਰੱਖੇ ਆ। ਮੈਂ ਕਲਸ਼ ਪੂਜਨ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਤਰੀ ਬੀਜੀ ਸੀਗੀ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੌਂ ਬੀਜੇ ਸੀਗੇ, ਆ ਜੌਂ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਨੇ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਜੌਂ ਇੱਥੇ ਤਾਰਨ ਆਇਆ, ਮੇਰਾ ਖੜੇ ਪੈਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਡਰਾਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਹਤਾਸ਼ ਕਰਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ 25,000 ਦਾ ਚਲਾਨ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ 50,000 ਦਾ ਚਲਾਨ ਕਰਨਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜੀ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੜੇ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਗਏ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਲਿਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਲਿਖ ਕੇ ਲਾਇਆ। ਮੈਂ ਆਇਆ ਇੱਧਰੋਂ ਹੈਗਾ ਕੈਂਪਾ ਕੋਲ ਚੌਂਕ ਵੱਲੋਂ ਜਨਕਪੁਰੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਪਰ ਬਟ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਗੰਦ ਪਾਇਆ। ਸਿਰਫ ਸਮੱਗਰੀ ਹੈਗੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ, ਬੇਟੇ ਦਿਖਾਈ ਜਿਹੜਾ ਕਿੱਥੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਾਈ ਵੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਵੀ, ਹੈਲੋ ਇੱਧਰ ਦਿਖਾਈ ਜਿਹੜਾ, ਮੈਂ ਲਿਫਾਫਾ ਦਿਖਾਈ। ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਈ ਹੈਗੀ ਉਹ ਸਿਰਫ ਧੂਪ ਅਗਰਬੱਤੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਆਹ ਦੇਖੋ, ਆਹ ਹੁਣ ਦਾ ਦੇਖੋ, ਆਹ ਕਿੰਨੀ ਤਾਜ਼ੀ ਪਈ ਹੋਈ ਆ, ਦੇਖੋ ਆਹ ਕਿੰਨੀ ਤਾਜ਼ੀ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ ਦੀ ਚੁੰਨਰੀ ਆ, ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਹਰੀ ਹਰੀ ਕੇਤਰੀ ਪਈ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਛੀਆਂ ਵੀ ਖਾ ਸਕਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੰਦਰ ਜਾਨਵਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੀ। ਕੋਈ ਐਸਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਭਾਰ ਕੋਈ ਨਦੀਆਂ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦਾ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਕਹਿ ਲਓ, ਮੇਰਾ ਨਦੀਆਂ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਇਰਾਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੰਨੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਆ ਜੀ। ਪੂਜਾ ਮਹਿੰਗੀ ਪੈ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਹਾਂਜੀ, ਪੂਜਾ ਮੈਨੂੰ ਮਹਿੰਗੀ ਪੈ ਗਈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਮੰਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਮੁਨਾਦੀ ਕਰਕੇ ਆਊਂਗਾ ਵੀ ਭਾਈ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਨਾ ਚਲੇ ਜਾਈਓ ਜੀ। ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਹਿੰਦੂ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੰਦਰ ਸੰਗਠਨ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਵੀ ਭਾਈ ਮੈਂ ਕੀ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਘਰ ਕੰਜਕਾਂ ਪੂਜੀਆਂ ਸੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਸਮਾਨ ਇੱਥੇ ਤਾਰਨ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਲਿਆ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਗੰਦ ਤਾਰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਫੜ ਲਓ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਾਰੀਅਲ ਪਾਇਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰੀਅਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾਂਦਾ ਇੱਥੋਂ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤਾਂ ਗੋਤਾਖੋਰ ਭੇਜ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਨਾਰੀਅਲ ਕਢਾ ਲਓ ਮੇਰਾ। ਮੈਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੇਰੀ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲਤ ਦੇਖ ਲਓ, ਮੈਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਬੇਰਹਿਮੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਪ੍ਰਤਾੜਿਤ ਕਰਨਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਸ਼ਮਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਗਲਤ ਬੋਲ ਗਿਆ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਨਿਭਾਉਣ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਪਰ ਇੱਦਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਤਾਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ, ਇੱਦਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਤਾਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ। ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਦਾ। ਮੈਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਉਹ ਆਏਗਾ, ਸੰਮਨ ਆਏਗਾ, ਨਹੀਂ ਆਓਗੇ ਤੁਸੀਂ, ਇੱਦਾਂ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਹੋਏਗਾ। ਇੱਕ ਇਕੱਲਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਜੀ, ਦੇਖੋ रोका गया है, क्यों रोका है? माता रानी जो नवरात्रे में बिठाए थे ना, पूजा का सामान विसर्जित करने आया, हमने बोर्ड पढ़ा नहीं, नाम नहीं देखा। ये अब अफसर आ गए, इनसे रिक्वेस्ट हम कर रहे हैं भाई, हमारे से गलती हुई है, आगे से हम नहीं करेंगे। हमने अगर बोर्ड देखा होता तो हम नहीं गेट वो आते। तो अब कॉर्पोरेशन के मुलाजिमों ने रोका है आपको? अब ये देखो आपके सामने ही है, हम अगर गलती है तो गलती माननी है हमने। सर इसका जुर्माना है कॉर्पोरेशन का, जो नहर में फेंकेगा वो तो उन्होंने जुर्माना होता है, वो जुर्माना भुगतोगे आप गलती की है तो? गलती है, अगर गलती करी है ना, हजारों आदमी ने यहाँ पर सर्जन कराया, उसके देखने के बाद में हमने विसर्जन कराया। ये हम वही बात है कि जो सामने आ गया बस वो पकड़ा गया, बाकी हजारों आदमी इतने विसर्जन करके गए हैं, अब उनके लिए तो कुछ भी कानून नहीं, हमारे लिए कानून। पहला तो जी सत श्री अकाल सारे शहर वासियों, थोड़े चैनल का बहुत धन्यवाद है कि जिहड़ा तुसी सरकार दीआं इस मुहिमां दे विच, जदों इह मुहिम शुरू की सी 7 जनवरी नूं, उदों भी तुसी साडी पोस्ट कीती सी, कवरिंग कीती सी, अज फिर कर रहे हो। चलाने दे नहर दे विच किसी भी तरीके का प्लास्टिक नारियल तो धार्मिक फोटोआं किसी भी चीज़ का थर्मोकोल सुट्टा जाता, तो इसका 5,000 रुपया चलान नगर निगम लुधियाना वालों कमिश्नर साहब के देख देख किया जाता जी। देखो सरकारी कैमरे के असी ये नहीं कह सकते हैं, लेकिन जेडे साढ़े 30 जे लगाए गए हैं कारपोरेशन के मुलाजम ने, 10 साढ़े वलंटियर ने,
मार्शल एड के ये असी निगरानी करते हैं लुहारे पुल तो लैके बाड़े वाल पुल तक जिन्हें भी बिच ब्रिज लगते हैं इन असी सवेरे चार चार बंदे टीम लगाने तो तकरीबन 20 के करीब चलान करते हैं। जे हुण तक का डाटा देखिए असी कारपोरेशन का अज तक का असी 1546 5/4/2023 1546 लोग आइडेंटी कर चुके हैं जिहड़े नहर के सिद्धवां कनाल च कूड़ा सुटते हैं जिस 1024 गड्डियां फड़ियां ने 460 लोगों का चलान कर दिता गया अज तक का जी जिहड़ी अपडेट आ जिहदे 400 लोग जुर्माना भुगत भी चुके हैं जी 5000 रुपया जुर्माना होंगे जी। नहीं अगे नालों तो देखिए जी जिदा पहले साढ़े को 35-40 चलान आया करते थे रोज के चलान आते थे कि करते थे असं अवेयरनैस भी करते रहे हैं पिछले काफ़ी तो हुण जिहड़े नहीं लोग मानते उन्हां दा चलान करते हैं तो काफ़ी हद तक लोगों को समझ आया लेकिन ये तो थोड़ी मेहनत होर करनी पेगी मन के चलो एक साल होर ये स्ट्रगल करना पेगा क्योंकि पिछले लंबे समय तो लोगों को आदत पई थी लोग कुछ लोग आस्था नाल जुड़े ने नहर च कूड़ा पाने लिए हुण साडियां टीमां ने सवेरे 6 बजे तो लैके 2 बजे तक दुपहरे 2 बजे तो लैके टीम चेंज हो जाती है शामी 6 बजे तक पहरा दे रही है लोड़ पेगी तो मर्दे मानजोग जोनल कमिश्नर सरदार जसदेव सिंह सेखो जी वालों की हदायत है अगर कोई रात में भी चलान करन दी लोड़ पएगी तो 8-9-10 बजे जो दुकानदार लोग कूड़ा सुटते हैं तो असं उन्होंने भी नाल चलान कटांगे। ये असी हुण इस टाइम गिल्ला चलान किया जी ये अंकल का असी चलान किया इन्हों ने नहर च कोई समान पाया से इन्हों कोई भी मौके से डॉक्यूमेंट नहीं है असी इन्हों का ऑनलाइन चलान जो पाने तो 15-20 हज़ार रुपया पैंता लेकिन इन्होंने अपनी गलती मन्नी वो किया तो इन्हों का चलान असी ऑनलाइन का करके इन्हों को पेमेंट और ट्रांसफर करा लें चलान की रसीद जी व्हाट्सअप कर दें ये एक साढ़े को एक ऑप्शन हैगी है कि यदि कोई भी बंदा पकड़ते हैं ड्राइविंग लाइसेंस या आधार कार्ड या फिर RC तिना चो एक चीज़ के उत्ते चलान करना ही करना जी वो भाजी छूट किसी भी तरीके की नहीं दी गई जो माता राणी के खेतरे भी लोग छुट्ट आए थे खेतरी छुट्टन वाले तो असी किसी मना नहीं किया खास तौर के उत्ते पर जो खेतरी के लिफाफा सुट देंगे चलान वे करके हो जाता मतलब कि कुल मिला के देखा जाए तो चलान खेतरी का ही होया।